हेलो गाइज। तो आज मैं आपको दिखाऊंगा कि जो सुजुकी एक्सेस 125 सीसी है 2016 मॉडल, इसमें हॉर्न में अगर कोई दिक्कत आ रही हो, तो मेरा हॉर्न जो है वो थोड़ा आफ्टर मार्केट हॉर्न है, प्लस वो कम बज रहा है, तो उसे कैसे हम सही कर सकते हैं। ठीक है, पहले मैं आपको इसकी आवाज़ सुना देता हूँ हॉर्न की। इसकी साउंड थोड़ा कम आ रही है, तो यही अब हम ठीक करने वाले हैं। सुजुकी एक्सेस का जो हॉर्न है वो इसके अंदर होता है। ठीक है, तो सबसे पहले आपको ये पैनल खोलना पड़ेगा। उसके लिए क्या करना है, यहाँ पर दो नीचे स्क्रू दिख रहे हैं। ठीक है, इन दो के अलावा इसके जो पीछे है यहाँ पर से कुछ स्क्रू खुलेंगे। एक तो ऑलरेडी गिरा हुआ है और एक यहाँ पर है, आपको दिख रहा होगा शायद। हाँ, तो ये दो स्क्रू और निकलेंगे, तो करते हैं। तो देख सकते हो 3 स्क्रू जो थे मैंने खोल दिए हैं। ये सब अलग अलग साइज़ के इसलिए हैं क्योंकि ये ऑलरेडी कई बार ओपन कर चुका हूँ मैं। खोदते रहते हैं, उनमें इस पर चेंज करता रहता हूँ। ठीक है, ये प्लस वाला स्क्रू ड्राइवर है, ये नॉर्मल जो आता है 2 वाला, और ये है कहीं पर बोल्ट वगैरह खोलने या टाइट करने के लिए। आप इसकी जगह प्लायर का भी यूज़ कर सकते हो, और नहीं तो आपके अगर रेंच का सेट है तो आप उससे भी काम चला सकते हो। ओपन कर दिए हैं, अब सिंपल इसको हटाना है बस। ठीक है, तो आप देख सकते हो बड़ी आसानी से हट जाएगा। थोड़ा इसके हैंडल को मैं सीधा कर लूँ। ठीक है, और ये हट चुका है। ठीक, अब यहाँ पर आप देख रहे हो ये लगा हुआ है इसमें हॉर्न। इस हॉर्न में 2 चीज़ें होती हैं। पहला चीज़ तो यह आप इसको निकाल के खोल के साफ़ कर सकते हो, जो कि मैं पहले ही कर चुका हूँ, इसलिए मैं अभी वो चीज़ ट्राई नहीं करने वाला हूँ। अभी मैं जो मेन दूसरा फोकस कर रहा हूँ वो है, इसमें एक स्क्रू होता है जिसमें भी दिखाता हूँ निकाल के, उसे टाइट करके इसकी आवाज़ को चेंज करने पे। निकालने के लिए यहाँ पर एक नट लगा हुआ है, तो इसकी हेल्प से मैं ओपन करूँगा इस नट को। चलो मैं कर लेता हूँ, ठीक है, उसके बाद रिकॉर्डिंग करते हैं। तो ये है वो आफ्टर मार्केट हॉर्न, आप देख सकते हो। निकाल दिया मैंने। ठीक है, यहाँ पर 2 कनेक्टर हैं इसके, और मेन जो चीज़ है वो इसके पीछे है। कई लोगों में यहाँ पर जो स्क्रू है वो ओपन भी हो सकता है, और जिसमें नहीं है तो आप इसको निकालोगे तो आपको दिख जाएगा कि यहाँ पर एक स्क्रू है। इसे टाइट करके और इसे ढीला करके हम हॉर्न को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, वही मैं करने वाला हूँ। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमें इस वाले स्क्रू ड्राइवर की ज़रूरत पड़ेगी। कई बार इसका जो प्लेट होती है अंदर से मेटल वाली, उसमें जंग लग जाता है, उसके कारण भी आवाज़ जो है वो थोड़ा कम आने लगती है, या कई बार इसमें गंदगी वगैरह जम जाती है। तो वो चीज़ें आप खुद करके देख लेना। आप रेगमार का यूज़ कर सकते हो साफ़ करने के लिए, 80 नंबर, या अगर आपके पास M40 या कोई भी ऐसा रस्ट निकालने वाला स्प्रे है तो उससे भी निकाल सकते हो। तो अब हमने करना क्या है, मैं इस स्क्रू को घुमाऊंगा। घुमाने के बाद मैं वापस से इसमें कनेक्टर जोड़ूंगा, फिर मैं बजा के देखूंगा। तो जब मुझे लगेगा कि इसकी आवाज़ जैसी मैं चाह रहा हूँ उस टाइप की हो चुकी है, तो मैं इसको वापस कस दूँगा। ठीक है, तो अब मैं ये सब चीज़ें कर लेता हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको एक बार लगा के इसे दिखाऊँगा कि ये पहले से अच्छा बज रहा है या नहीं बज रहा है। हाँ, तो भाई लोग पैक कर दिया है। थोड़ा सा डिफरेंस तो लग रहा है मुझे, बाकी एग्जैक्टली क्या है ये तो थोड़े टाइम चलाने के बाद ही पता चलेगा, लेकिन अभी थोड़ा सा बढ़ी हुई आवाज़ तो लग रही है मुझे इसकी। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, कुछ पूछना हो तो कमेंट करो, दोस्तों के साथ शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। थैंक यू।